स्वागत है दोस्तों सभी का चेस चैनल में। दोस्तों, गेम की शुरुआत करने से पहले सभी दोस्तों को दिल से शुक्रिया कहना चाहता हूं। दोस्तों, आप मेरे वीडियो को देखते हैं, लाइक करते हैं और शेयर करते हैं। सभी दोस्तों को मेरा एक बार फिर से शुक्रिया और मेरी ईश्वर से प्रार्थना है कि आप दुनिया के किसी भी कोने में हो, आप खुश रहे, स्वस्थ रहे, मस्त रहे और तंदुरुस्त रहे। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल न भूलें। सब्सक्राइब बटन के पास वाले बेल को ज़रूर बजाइए ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों, आज हम चेस ट्रैप के बारे में बात करेंगे, वो ब्लैक के लिए है। और इस चेस ट्रैप के जितने भी वेरिएशन होंगे, सभी वेरिएशन के बारे में हम आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो आइए दोस्तों, गेम की शुरुआत करते हैं। वाइट ने खेला अपने पॉन को F4 पर। इस ओपनिंग को दोस्तों बर्ड्स ओपनिंग के नाम से भी जाना जाता है। जब भी कोई इस ओपनिंग से गेम की शुरुआत करे तो ब्लैक को खेलना है अपने पॉन को E5 पर, पॉन सेक्रीफाइस। नेक्स्ट मूव में वाइट ने पॉन को कैप्चर किया। ब्लैक ने एक बार फिर अपने पॉन को D6 पर खेलकर वाइट के पॉन को आमंत्रित किया, आइए एक बार फिर मेरे पॉन को कैप्चर करिए। वाइट ने भी दोस्तों अपने पॉन से ब्लैक के पॉन को कैप्चर किया। अब यहाँ से दोस्तों ब्लैक जो है वो वाइट के पॉन को अपने बिशप से भी कैप्चर कर सकता है, अपने क्वीन से भी कैप्चर कर सकता है और अपने पॉन से भी कैप्चर कर सकता है। लेकिन ब्लैक ने खेला अपने बिशप को D6 पर और वाइट के पॉन को कैप्चर किया। वाइट अब कोई गलती करेगा तो केवल 2 मूव में वो चेकमेट हो जाएगा। अगर वाइट अपने नाइट को C3 पर खेलता है तो क्या होता है, तो नेक्स्ट मूव में ब्लैक ने खेला अपने क्वीन को H4 पर, चेक। अब दोस्तों वाइट के राजा के पास मूव करने के लिए कोई जगह बची ही नहीं है, तो वाइट ने खेला अपने पॉन को G3 पर। नेक्स्ट मूव में ब्लैक ने खेला अपने क्वीन को G3 पर, एक बार फिर चेक, क्वीन सैक्रिफाइस। वाइट ने खेला अपने पॉन को G3 पर और ब्लैक के क्वीन को कैप्चर किया। अब दोस्तों केवल एक मूव और वाइट चेक एंड मैट हो जाएगा। ब्लैक ने खेला अपने बिशप को G3 पर, वाइट चेक एंड मैट। आइए दोस्तों सेकंड वेरिएशन के बारे में भी बात कर लेते हैं। अगर वाइट अपने नाइट को F3 पर खेलता है तो क्या होता है। नेक्स्ट मूव में खेला ब्लैक ने अपने पॉन को G5 पर। दोस्तों ब्लैक ने यहाँ पर अपने पॉन को G5 पर इसलिए खेला है ताकि नेक्स्ट मूव में वो अपने पॉन को G4 पर खेलकर वाइट के नाइट पर अटैक कर सके और वो उस नाइट को वहाँ से हटाना चाहता है। वाइट ने खेला अपने पॉन को H3 पर ताकि ब्लैक के पॉन को आगे आने से रोका जाए। लेकिन फ्रेंड्स, वाइट ने यहाँ बहुत बड़ी गलती कर दी है। अब केवल एक मूव में वो चेकमेट हो जाएगा। तो ब्लैक ने खेला अपने बिशप को G3 पर और एक बार फिर वाइट चेक एंड मैट। आइए दोस्तों थर्ड वेरिएशन के बारे में भी बात कर लेते हैं। वाइट ने खेला अपने नाइट को F3 पर, ब्लैक ने खेला अपने पॉन को H5 पर, वाइट ने खेला अपने पॉन को G3 पर ताकि ब्लैक के पॉन को आगे आने से रोका जाए। लेकिन दोस्तों ब्लैक ने अपने पॉन को आगे बढ़ाते हुए H4 पर खेला और वाइट के पॉन पर अटैक किया। नेक्स्ट मूव वाइट ने खेला अपने पॉन को
h4 पर और ब्लैक के पॉन को कैप्चर किया। नेक्स्ट मूव ब्लैक ने खेला अपने रूक को h4 पर, वाइट ने खेला अपने नाइट को h4 पर और ब्लैक के रूक को कैप्चर किया। अब दोस्तों केवल एक मूव और एक बार फिर वाइट चेक एंड मैट। जी हाँ दोस्तों, तो ब्लैक ने खेला अपने वजीर को यानी कि अपने क्वीन को h4 पर और वाइट चेक एंड मैट। तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा? अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ रहे।